एक मिनट में 240 लीटर तेल का इस्तेमाल। एक सामान्य हवाई जहाज 900 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ता है। वो हर एक सेकंड में 4 लीटर तेल इस्तेमाल करता है। 1 किलोमीटर आगे बढ़ने के लिए 12 लीटर तेल लगता है और 1 घंटे उड़ान में 14,400 लीटर तेल की खपत होती है, क्योंकि एक प्लेन का वजन 2 लाख किलो तक होता है और हवा में उड़ते हुए खुद को मेंटेन करने के लिए उसे इतने तेल की जरूरत पड़ती है। लेकिन इसमें डीजल या पेट्रोल का इस्तेमाल नहीं होता है। इसमें अलग तरह के तेल का प्रयोग किया जाता है।